बिसमरिम अल्लाम प्यारे दोस्तों मेंफ़े चैनल में आपको खुश आमदी मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और आज की इस वीडियो में हम रसूल सल्ला वसलम के वजीर और पहले खलीफा राशि सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लान की अजवाज और औलाद के बारे में जानेंगे यानि आपने अपनी ज़िंदगी के मुख्तिस अवत्या में कितनी शादियाँ और निकाह किए और उनसे आपकी कितनी औलाद हुई दोस्तों मशहूर रवायात के मुताबिक हजरत अबू बकरी रजी अल्लाह ताली आन ने अपनी ज़िंदगी में चार शादियाँ की जिनमें से दो निकाह मक्का मुकरमा में किए जबकि दो निकाह हिजरत के बाद मदीना मुनवरा में किए और इन से आपकी औलाद की तादाद छः है जिनमें तीन बेटे और तीन बेटियाँ शामिल हैं सदना अबू बकरी रजी अल्लाह ताली आन ने सबसे पहला निकाह कबीले क्रैश की शाख बनसल बिन आमिर से तल्लक रखने वाली ख़ातून खुतैला बिनते अब्दुल अज़ा से किया जिससे आपके बेटे अब्दुल्ला बिन अबी बकर रजील्ला तन और बेटी हजरत असमा बिनते अबी बकर रजील्लाह जिनका लकब ज़ातुल्नता था पैदा हुए फिर जब इस्लाम को जहूर हुआ तोला ने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया जिस पर हजरत अबू बकर नेतैला को तलाक दे दी ख़ुत बिन उज्ज़ा के बाद हज़रत अबू बकर बकरी ताला तन ने दूसरा निका हज़रत उम्मे रोमान बिन अन्हा से किया हज़रत अबू बकर की तरह इस्लाम ले आई ये बहुत नेक खातून थी और बनु मालिक बिन के नाना से ताल्लुक रखती थी इनके वतन से हजरत अबू बकर के सबसे बड़े बेटे हज़रत अब्दुलरहमान बिन अबी बकर रजी अल्लाह तन और उम्रन हजरत आयशा सदी रजी अल्लाह ताली आह पैदा हुए हज़रतम रोमान की वफात नबी करीम वसल्लम की हयात मुबारका में ही छः या नौ हिजरी में हुई दो सौ हजरत उमान की वफात के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तन ने तीसरा निकाह मशहूर सहाबिया और साहिबतल हजरत हजरत असमा बिन त्योमैस रजी अल्लाह तन से किया जिनका तल्ल बनुसम बिन अनमार से था इससे पहले ये जाफ़र बिन अबी ताल रजी अल्लाह तन के निकाह में थी जो गज़वे मोता में शहीद हो गए उसके बाद हजरत अबू बकर ने इनसे निकाह कर लिया इनके बतन से हजरत अबू बकर रजील्ला के बेटे मोहम्मद बिन अबी बकर पैदा हुए और इनकी पैदाइश मकाम जुलफा में हुई जब इनके वालदेन नबी करीम सल्हु वसम के हमरा हजतल के सफ़र पर रवाना हो चुके थे सन तेरा हिजरी में हज़रत अबू बकर रजी अल्लाह तन की वफ़ात के बाद हज़रत असमा ने हज़रतलीतजा रजी अल्लान से निकाह कर लिया और इस तरह मोहम्मद बिन अबी बकर हज़रत अली के रबीब बन गए और इन्हीं के घर में आपकी परवरिश हुई तबइन में मदीना मरवरा के मशहूर आलम और फ़िक़ी कासिम बिन मोहम्मद रहमत आल मोहम्मद बिन नबी बकर के बेटे थे दोस्तोंज़रत अबू बकर की चौथी बीवी कबीले हजरत से ताल्लुक़ रखने वाली एक अंसारिया खातून हबीबा बिनत खारजा थी, जिनके बतन से हजरत अबू बकर की सबसे छोटी औलाद उम्म कल्सूम पैदा हुई जिनकी पैदाइश हजरत अबू बकर की वफात के बाद हुई इसके साथ ही ये वीडियो अपने अखताम को पहुँची अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ असलम वरह वबरकू